नमस्कार, मैं हूँ डॉक्टर आनंद मीनावत। मैं जोधपुर स्थित सत्यम हॉस्पिटल और रिसर्च सेंटर के अंदर कंसल्टेंट फिजिशियन हूँ और पिछले 45 साल से प्रैक्टिस कर रहा हूँ। खांसी के बारे में आपने बहुत कुछ सुना होगा और पढ़ा होगा। एक बहुत कॉमन फिनोमेनन है और बीमारी के लिए भी खांसी ज़रूरी है और बिना बीमार वाले लोग भी कई बार कहा जाता है कि बुजुर्ग पहले कमरे में घुसने से पहले, घर में घुसने से पहले खांसी किया करते थे ताकि उनकी प्रेज़ेंस अनाउंस हो जाए। और हम बात कर रहे हैं बीमारी के बारे में। बहुत ही अच्छा प्रोटेक्टिव फिनोमेनन है। कोई भी फॉरेन सब्सटेंस अगर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट सांस की नलकी में चला जाता है, उसको निकालने का तरीका तुरंत खांसी है। कई लोगों को बहुत वायलेंट खांसी आती है और वो उस सामान को बाहर निकाल सकती है, पर ये एक टेम्पररी फिनोमेनन होता है। जब खांसी बार-बार चलती है, परेशान करने लगती है, रात को डिस्टर्ब करती है, खांसी के साथ बलगम आने लग जाता है, इसके साथ दूसरे एसोसिएटेड सिम्पटम्स होते हैं, तब आप समझते हैं कि भई ये कोई बीमारी हो गई है, इसके इलाज की ज़रूरत है। तो अब जनरल बातें अगर हम खांसी के बारे में करें, तो वो तो खत्म हो ही नहीं सकती, कई घंटों चलेगी। आज का हमारा टॉपिक खास तौर से इस बात के लिए है कि ऐसे मरीज जिनमें की स्वयं की शक्ति कीटाणुओं से लड़ने की नहीं है, जिनको हमारी भाषा में कहते हैं इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज़्ड पर्सन्स जो होते हैं, उनमें अगर खांसी हो जाती है तो हमको कैसे इंतज़ाम करना चाहिए? ये इम्पोर्टेंट क्यों है? नॉर्मल आदमी उसमें लड़ने की क्षमता होती है, उसके पास ऐसे मैकेनिज़्म्स होते हैं बॉडी के अंदर जो कीटाणुओं से लड़ सकते हैं, फॉरेन पार्टिकल से लड़ सकते हैं और वो खुद भी इन्फेक्शन को और बीमारी को कंटेन कर सकते हैं, रोक सकते हैं। जो कॉम्प्रोमाइज़ आदमी है, उसके पास में क्षमता कम है और जब उसके पास क्षमता कम है, तो उसको कुछ स्पेशल इंतज़ाम करने पड़ते हैं। उसके लिए हमको कुछ स्पेशल इंतज़ाम करने पड़ते हैं, ताकि उसका कीटाणु हट सके और वो बीमारी से छूट सके। ऐसे मरीजों के लिए खास तौर से आज हम डिस्कशन करने वाले हैं। नाउ जहाँ इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज़ की बात आती है, तो आप समझ लीजिए इम्यूनिटी क्या होती है? अंग्रेज़ी का वर्ड इम्यूनिटी का मतलब ही होता है कि हम में इतनी ताकत है कि हम किसी पर्टिकुलर चीज़ से लड़ सकें। हम इम्यून हैं उस चीज़। छोटा-सा उदाहरण, आपको बचपन में कई सारे टीके लगे होंगे, वो टीके आपको उस पर्टिकुलर बीमारी के खिलाफ इम्यूनिटी पैदा करने के लिए होते हैं। इसको कहते हैं इम्यूनिटी जैसे-जैसे बढ़ती है, वैसे-वैसे अपनी कैपेसिटी इन चीज़ों से लड़ने की बढ़ जाती है। इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज़ हो गया, तो ऐसा क्या हो गया जिससे कि उसकी इम्यूनिटी कम हो गई है? 2 तरह के लोग आम तौर पे हो सकते हैं। एक तो वो लोग होते हैं जिनमें पैदाइशी भगवान ने कैपेसिटी कम की है, ऐसी पैदा ही नहीं किया सामान जिससे कि वो कीटाणुओं से लड़ सकें। ये एक तरह के लोग होते हैं, इनको इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज़ लोग कहते हैं। और दूसरे तरह के लोग वो होते हैं जिनको हम किसी वजह से दवाई देते हैं, तो वो नॉर्मल इम्यूनिटी को कम कर देती है या उनकी बीमारियाँ ऐसी होती हैं जो इम्यून सिस्टम को अटैक करती हैं और उनकी इम्यूनिटी कम हो जाती है। ये दोनों ही लोगों की ताकत कीटाणुओं से लड़ने की कम हो जाती है, उनकी क्षमता कम हो जाती है, उनको एक्स्ट्रा मदद की ज़रूरत पड़ती है। तो 2 टर्म्स हो गई, इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज़्ड आदमी हो गया, इम्यूनो सप्रेस्ड आदमी हो गया। कॉम्प्रोमाइज़्ड वो जिसको बनावट में गड़बड़ है, सप्रेस्ड वो जिसको बीमारी की वजह से या दवाई की वजह से सप्रेशन हो गया है और उसका इम्यून सिस्टम बढ़िया काम नहीं करता। तो अगर हम समझना चाहें कि भई इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज़ स्टेट के अंदर क्या होता है, तो ये तो मैंने बता ही दिया आपको, उनके मैकेनिज़्म कमज़ोर होते हैं, उनको लड़ने की क्षमता कम होती है। कुछ तो जेनेटिक कंडीशंस होती हैं। जेनेटिक कंडीशंस के अंदर जो इम्यूनिटी होती है, वो ऑटोमैटिकली कम होती है और लड़ ही नहीं सकते हैं किसी भी तरीके से। लेकिन कुछ बीमारियाँ ऐसी होती हैं, जैसे एचआईवी हो गई, जैसे कैंसर हो गए तरह-तरह के, जैसे कुछ लोगों को डायबिटीज़, एडवांस डायबिटीज़ होती है, उनमें भी फंक्शन कम हो जाता है। उसमें न्यूट्रिशन ही कम है, उनको खान-पान ही बहुत कमज़ोर है। कुछ लोग जिनको कि बहुत फल्मिनेंट डायरिया हो रहा है और वो सारे न्यूट्रिशन उनके बाहर निकल रहे हैं। इसके अलावा इम्यूनोलॉजिकल बीमारियाँ हो गई, सिस्टेमिक लूपस हो गई, स्क्लेरोडर्मा हो गया, रूमेटॉइड आर्थराइटिस हो गई। इन सब चीज़ों के अंदर इम्यून सिस्टम कॉम्प्रोमाइज़ हो जाता है। जब इम्यून सिस्टम कॉम्प्रोमाइज़ हो जाता है, तो इन लोगों के अंदर अगर कोई और सिम्पटम डेवलप हो जाता है, तो उसको ठीक करने के अंदर परेशानी होती है। कई बीमारियाँ ऐसी होती हैं जिनके अंदर तुरंत आराम करने के लिए वो ऐसी डिज़ीज़ हैं जो खुद के ही शरीर से वो लड़ाई कर रहे हैं, उनके लिए कुछ दवाइयाँ ऐसी दी जाती हैं जैसे स्टेरॉइड दिए जाते हैं और स्टेरॉइड से उनकी बीमारी तो कम हो जाती है, लेकिन उनकी ज़्यादा चांसेस होते हैं इन्फेक्शन होने के। कीटाणु उनको ज़्यादा ग्रसित कर सकता है और उससे लड़ने की क्षमता उनकी कम होती है, तो उनकी बीमारी बहुत मुश्किल से ठीक होती है। ऐसे लोगों को अगर खाँसी हो जाती है,
तो उनको काफी प्रॉब्लम होती है। जहाँ कैंसर की बात हुई है तो जैसे कीमोथेरेपी जिनको दी जाती है, रेडियोथेरेपी जिनको दी जाती है, स्टेम सेल ट्रांसप्लांट किया गया है, गौर ट्रांसप्लांट किया गया है, तो उसके अंदर भी परेशानी ज्यादा आती है, उनका इम्यून कॉम्प्रोमाइज हो। एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ। एक व्यक्ति जिसका कि किडनी ट्रांसप्लांट किया गया है, उसके बॉडी में जो नया टिश्यू, नई किडनी डाली गई है, वो रिजेक्ट ना कर दे बॉडी, उनकी खुद की बॉडी उसको फौरन समझती है और वो उसको रिजेक्ट कर देती है। रिजेक्ट कर दी तो ऑपरेशन फेल हो जाता है। हम चाहते हैं कि उसकी खुद की बॉडी उसको रिजेक्ट ना करे, उसके लिए हम उसको कुछ दवाएं देते हैं, जो दवाएं उसको उम्र भर लेनी पड़ती है। वो उम्र भर लेती है तो वो अपने खुद के इम्यून सिस्टम को कंट्रोल कर देती है और वो उसको रिजेक्ट नहीं होने देती है। तो ये वो कंडीशन है जहाँ पे कि अगर प्रॉब्लम होएगी तो उनको दिक्कत तो आएगी। तो लेकिन इसके अंदर हमको जरा एक्स्ट्रा विजिलेंट रखना पड़ता है। अगर हम बात करें मेडिकल कंडीशंस और मेडिकल ट्रीटमेंट की, तो नॉर्मल ट्रीटमेंट तो खैर वैसे होते ही हैं। इसके अलावा हमको ऐसे ट्रीटमेंट करने होते हैं जिसकी वजह से वो इन्फेक्शन जल्दी ठीक हो सके। तो इन पेशेंट्स के अंदर खांसी इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है? और खांसी वैसे तो नॉर्मल कोर्स के अंदर कीटाणु के इन्फेक्शन से होती है, पोल्यूशन से होती है, आसपास कहीं पर धुआं उठ रहा है उससे भी हो सकती है। रात को लोग कभी लेट खाना खाते हैं और उनको हाइटस हर्निया नाम की बीमारी होती है या उनको गैस्ट्रिक रिफ्लक्स होता है, उससे भी खांसी हो सकती है। दम के मरीजों की जिनको कि हवा के अंदर कीटाणु होते हैं वो सूट नहीं करते हैं, उससे भी खांसी हो सकती है। ये सब चीजें तो नॉर्मल लोगों को भी होती है। इन मरीजों को खांसी में थोड़ा सा फर्क होता है। हम बात करें इन्फेक्शन की, कि कोई भी जगह हमारे शरीर में ऐसी नहीं है जहाँ पर कि इन्फेक्शन ना हो। हमारी चमड़ी के ऊपर लाखों करोड़ों कीटाणु मौजूद हैं। हमारे मुंह के अंदर, हमारे नाक के अंदर, आंखों के अंदर, रेक्टल पैसेज के अंदर, आंखों के अंदर, सब जगह पे या तो बैक्टीरिया या वायरस और कुछ तरह के फंगस सब मौजूद है। लेकिन ये बीमारी तो नहीं कर रहे हैं। ये बीमारी इसलिए नहीं कर रहे हैं कि हमारे शरीर की क्षमता है इनसे लड़ने की, और जब तक हमारे शरीर में बैरियर्स हैं जो इनको अंदर नहीं प्रवेश करने देते हैं, तब तक हमारा काम चलता रहता है। जैसे ही ये बैरियर्स हट जाते हैं, ये बीमारी शुरू हो जाती है। तो यहाँ हम समझते हैं कि हमारे नॉर्मल सिस्टम क्या होता है। हमारी जो टर्म कहलाती है इन्नेट इम्यूनिटी। इन्नेट इम्यूनिटी मतलब भगवान ने अपनी तरफ से हमको ऐसी इम्यूनिटी दी है कि हम साधारण कीटाणुओं से तो वैसे ही लड़ सकते हैं। वो कीटाणु हमको इन्वेड नहीं करते। जब तक ये हमारी ताकत और कीटाणु की विरुलेंस दोनों बराबर हैं, हम बीमार नहीं होंगे। जब कीटाणु की विरुलेंस, कीटाणु की ताकत ज्यादा हो जाएगी और हमारी ताकत कम हो जाएगी, तब हमको बीमारी पैदा होना शुरू होगा। तो ये इसको कहलाते हैं, ये इन्नेट इम्यूनिटी होती है जो भगवान की तरफ से हमको दी हुई होती है। इसके अंदर फर्स्ट लाइन डिफेंस होता है। ये बेसिकली देखा जाए, जैसे उदाहरण के लिए, जब तक हमारी चमड़ी पूरी साबुत है, हम मिट्टी में हाथ डालते हैं, वो घर लीपने वाले गोबर में हाथ डालते हैं। डॉक्टर लोग कई बार मरीजों के वुंड्स भी देखते हैं, वहां पे पस भी पड़ी हुई होती है और मरीज नहाया हुआ नहीं होता है, उसको भी आप हाथ लगा के उसको देखते हैं, लेकिन तब बीमार तो नहीं होते ना, इन्फेक्शन तुरंत तो नहीं जाता। तो जब तक हमारी चमड़ी साबुत है, उसकी कैपेसिटी ऐसी है कि हम जैसे साबुन से हाथ धोते हैं, हमारा हाथ साफ हो जाता है। ये भगवान की तरफ से अपने को देन है। जिन लोगों की चमड़ी, आपने देखा होगा, चमड़ी में अगर छोटा सा भी अगर कहीं चीरा लग जाता है और फिर अगर अपन मिट्टी में हाथ डाल देते हैं तो वहां पस पड़ जाती है। कोई लेडीज ऐसी होती है जो झाड़ू लगा रही होती है, झाड़ू लगाते लगाते उनकी अंगुली में चोट लग जाती है, वहां पस पड़ जाती है। जब तक चमड़ी साबुत है कुछ भी नहीं होता। इसको कहते हैं इन्नेट इम्यूनिटी। चमड़ी की बात नहीं है, अपने शरीर के अंदर जो डब्ल्यूबीसी होते हैं, वो फैगोसाइटिक एक्टिविटी होती है। कीटाणु अंदर गलती से प्रवेश भी कर जाता है, तुरंत फैगोसाइट्स उसको चारों तरफ से घेर लेते हैं और उसको मार देते हैं। ये सब नेचुरल तरीका होता है। कोई भी शरीर के अंदर इस तरह का कीटाणु प्रवेश कर जाता है, कोई एलर्जन प्रवेश कर जाता है, तो दो तरह के सेल्स यहाँ पर मौजूद होते हैं। एक होते हैं टी सेल्स, एक होते हैं बी सेल्स। टी सेल्स वो होते हैं कि लंबे समय की इम्यूनिटी पैदा करते हैं, ऐसे सामान पैदा करते हैं जो कीटाणु से लड़ लेते हैं लंबे समय तक। उनके अंदर मेमोरी होती है और वो मेमोरी लंबे समय तक रहती है। तो वैक्सीन वाले लोगों के लिए टी सेल बहुत इंपॉर्टेंट बात होती है। दूसरा होता है बी सेल। वो बी सेल टी सेल से संबंधित होता है। टी सेल उसको प्रोड्यूस करता है और उसके बाद उसमें ह्यूमरल इम्यूनिटी पैदा करते हैं। तो कुछ हार्मोन, कुछ एंजाइम्स ऐसे पैदा करते हैं, कुछ कुछ रस ऐसे पैदा करते हैं जो कीटाणु को तुरंत मार सकते। बी सेल्स होते हैं, ये भी जब एक्टिवेट होते हैं तो ये एक और सेल में कन्वर्ट हो जाते हैं, इसको प्लाज्मा सेल कहते हैं। बहुत ज्यादा मात्रा के अंदर ये इम्यूनोग्लोबुलिन एंटीबॉडीज बनाते हैं जो कीटाणु को लड़ते हैं। तो ये अपने सारे नॉर्मल मैकेनिज्म होते हैं जिनसे कि अपना काम चलता है। इनेट इम्यूनिटी होती है, टी सेल्स होते हैं। टी सेल्स में भी
आपने नाम सुना होगा, जब कभी रिपोर्ट देखी होगी तो एक CD4 सेल होता है, एक CD8 सेल होता है। तो जब CD4 सेल उसके साथ जो टी सेल होता है, वो हेल्पर सेल कहलाता है। वो दूसरे कीटाणुओं को, दूसरे सेल्स को हेल्प करता है, लाइक लाइक बीटा बी सेल को हेल्प करता है, प्लाज्मा सेल को हेल्प करता है। CD8 के साथ जो टी सेल होता है, वो साइटोटॉक्सिक सेल होता है। साइटोटॉक्सिक का मतलब है वो साइटोटॉक्सिन और कीटाणु को मारने के काम आता है। सारी एक्टिविटीज अपने शरीर के अंदर लगातार अनवरत चलती रहती है। इस तरह अपना काम चलता है, वरना तो अपन कीटाणु से घिरे पड़े हैं, कभी भी किसी वक्त भी बीमार हो सकते हैं। लेकिन भगवान ने ऐसा सिस्टम बनाया है कि वो सारी चीजों से लड़के अपने को इतना सुरक्षित रखते। इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज आदमी है, उसके साथ ये परेशानी, उसके मैकेनिज्म ढीले पड़े हैं, उसको ये काम चलता नहीं है। और जब उसके मैकेनिज्म कमजोर पड़ गए हैं, तो उसको हमको ज्यादा मदद करने की जरूरत पड़ती है। तो इन मरीजों के अंदर अगर साधारण कफ भी हो जाता है, तो ये बड़ा कफ हो जाता है। ये छोटा साधारण बीमारी भी हो जाती है तो बड़ी बीमारी हो जाती है। जैसे नॉर्मल खांसी के मरीज के अंदर साइनोसाइटिस से लेके और ब्रोंकाइटिस से लेके, निमोनिया से लेके, ब्रोंकोलाइटिस से लेके, सब जगह इसका असर फेफड़े में हो सकता है और तरह तरह की खांसी पैदा कर सकती है। इन मरीजों के अंदर चूंकि लड़ने की क्षमता कम है, तो इनको बड़े हिस्से के अंदर अगर लंग इन्वॉल्व हो जाता है, तो लोबार निमोनिया जिसको कहते हैं, वो ज्यादा कॉमनली। और इनके निमोनिया किसी एक कीटाणु से होने की संभावना कम है। नॉर्मली जब हम एक साधारण आदमी में निमोनिया डायग्नोज करते हैं, तो एक सिंपल स्टेप्टोकोकस निमोनियस नाम का कीटाणु होता है, उसकी हम दवाई देते हैं, हमें मालूम है इसकी सेंसिटिविटी क्या होगी, करीब करीब लोग ठीक हो जाते हैं। 10% लोग ऐसे होते हैं जिनको कि कल्चर की जरूरत पड़ती है, उसमें कीटाणु को आइडेंटिफाई करते हैं, उसके साथ दवाई पता लगाते हैं कौन सी दवाई इसमें असर करेगी, उससे वो ठीक हो जाते हैं। अब जब हम इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज मरीज की बात कर रहे हैं, इम्यूनो सप्रेस मरीज की बात कर रहे हैं, उसमें किसी एक कीटाणु की बीमारी होने की संभावना कम है। कॉमन कीटाणु के अलावा दूसरे कीटाणुओं की संभावना ज्यादा है। ऐसे कीटाणु जो जो और ज्यादा बड़ी बीमारी पैदा कर सकते हैं, वो ज्यादा प्रॉब्लम होती है, वो ज्यादा परेशानी करती है। आपने सुना होगा कोविड के टाइम में आपने ब्लैक फंगस और व्हाइट फंगस और इतनी सारी बातें सुनी होंगी, क्योंकि वो लोग कोविड के टाइम में कॉम्प्रोमाइज लोग होते हैं, उनके फंक्शन कम हो गए थे, तो कीटाणु उनको बहुत ज्यादा निमोनिया पैदा कर रहे थे, फंगल इन्फेक्शन कर रहे थे, खुद वायरस से इन्फेक्शन हो रहा था। इस वजह से ज्यादा लोगों की परेशानी बढ़ रही थी। कॉमन रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन जो कॉमन होते हैं, बैक्टीरिया होते हैं या वायरस होते हैं या फंगल होते हैं, और बहुत कभी कभी लोगों को पैरासाइटिक इन्फेक्शन भी होते हैं। वायरस इन्फेक्शन जो कॉमन नाम होते हैं, वो तो बहुत सारे, जो रेस्पिरेटरी सिंसाइडल वायरस है, ये बहुत सारे जो बच्चों में इन्फेक्शन है वो होते हैं। और अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन के बारे में यह बात करना जरूरी है। जो नॉर्मल कीटाणु अपने शरीर में बीमारी नहीं पैदा कर रहे हैं, वो बीमारी अगर पैदा करने लग जाए, क्योंकि हमारा इम्यून सिस्टम कमजोर हो गया है, उसको कहते हैं अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन। मैंने आपको बताया हमारे सब टिश्यूज के अंदर बहुत सारे कीटाणु मौजूद है। वो कीटाणु खुद ही जब पैथोजेनिक बन जाते हैं और खुद ही इन्वेट करने लग जाते हैं, तो जब वो होने लगेंगे तो फिर बीमारी रुकेगी कैसे? तो बहुत लाखों की तादाद, करोड़ों की तादाद में होते हैं। वो जब बीमारी करते हैं उसको कहते हैं अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन। अपॉर्चुनिस्टिक इन्फेक्शन वैसे तो और भी चीजों से हो सकते हैं, लेकिन जैसे कॉमन इन्फेक्शन जो वायरस की वजह से होते हैं, और खासतौर से एड्स के मरीज के अंदर आपने सुना होगा निमोसिस्टिस कैरिनाई नाम का कीटाणु होता है, वो बहुत कॉमन है। पीसीपी पीसीपी एक इम्पोर्टेंट कारण है एड्स के मरीजों के बीमार होने का, और उनकी मृत्यु का कारण भी अगर इन्फेक्शन ट्रीट नहीं किया जाए। जबकि उसका इन्फेक्शन ट्रीट करना कोई बहुत ज्यादा मुश्किल काम नहीं होता है, दवाएं भी मौजूद है उसके लिए, जिससे वो ठीक किया जाता है। दूसरे कारण होते हैं फंगस होते हैं। तो फंगस के इन्फेक्शन, बहुत कॉमन इन्फेक्शन जो अपन देख रहे हैं, वो एस्परजिलोसिस होता है, हिस्टोप्लाज्मोसिस होता है, क्रिप्टोकोकोसिस होता है। ये कुछ फंगल इन्फेक्शन है जो कि कॉमनली मौजूद हैं। और आपने कैंडिडा भी नाम सुने, पर कैंडिडा के इन्फेक्शन मुंह तक ज्यादा होते हैं, दूसरे टिश्यू तक ज्यादा होते हैं, फेफड़े के अंदर बहुत कम पाए जाते हैं। वायरस के इन्फेक्शन की हम बात करें, सबसे कॉमन वायरल इन्फेक्शन होता है इन्फ्लुएंजा। कोविड के बारे में तो आप सब जानते ही हैं। दूसरा कीटाणु होता है रेस्पिरेटरी सिंसाइटल वायरस। नाम ही रेस्पिरेटरी सिंसाइटल है, तो वहीं पर कीटाणु ज्यादा मौजूद होता है। इसके अलावा एडिनो वायरस होता है, पैरा इन्फ्लुएंजा वायरस एक होता है, मीजल्स मम्स के बारे में आपने सुना होगा, और जो छोटी माता होती है, वो मीजल्स होता है। और इसके अलावा साइटोमेगलो वायरस होता है, कुछ कोरोना वायरस भी होते हैं, पॉलीमिक्रो वायरस होते हैं, अनगिनत नाम है, कम से कम 20-25 ऐसे वायरसेस हैं जो बहुत ज्यादा प्रचलित हैं, पर सारे यूजुअली सेल्फ लिमिटेड होते हैं। कुछ ही लोगों को दवाइयों की जरूरत पड़ती है। जब कॉम्प्रोमाइज आदमी होता है उसको जरूरत है। बैक्टीरिया की जब हम बात करें, कॉमन रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन हेमोफिलस कीटाणु से होता है। निमोकोकस कीटाणु आपने सुना होगा। कुछ जो स्ट्रॉन्ग कीटाणु होते हैं वो क्लेप्सला होते हैं, सुडोमोनास होते हैं। ये जरा मुश्किल इलाज वाले पेस्ट होते हैं,
और इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज पेशेंट्स के अंदर यही कीटाणु होते हैं जो कि इलाज करने की जरूरत पड़ती है। कभी कभी क्या होता है कि खांसी में खाली कीटाणु ही नहीं होता है, खाली वायरस फंगस ही नहीं है, कुछ और भी परेशानी हो जाती है। मरीज ज्यादा बीमार हो गया, उसका हार्ट कम काम करने लग गया, तो उसके फेफड़े के अंदर पानी हल्का हल्का इकट्ठा हो गया नसों और फेफड़े की दीवारों के बीच के अंदर, उसको पल्मोनरी एडिमा हो जाता है। तो वो भी सांस का मरीज होता है, उसको भी लेटते ही खांसी आती है और दम की परेशानी होती है। कुछ दवाइयाँ ऐसी हैं जो फेफड़ों को नुकसान करती है। पुरानी दवाइयाँ मेथिओनिडाज़ोल एक दवाई होती थी जो फेफड़े को चिपका देती थी अंदर, और अभी भी मिथोट्रेक्सेट और इस तरह की दवाएँ दी जाती हैं जो इम्यूनोलॉजी के काम आती हैं, वो फेफड़ों को थोड़ा बहुत नुकसान करती हैं। रेडिएशन के बारे में कहना उचित है यहाँ पर कि मेजॉरिटी कैंसर के मरीजों को रेडिएशन मिलता है। रेडिएशन से लंग के अंदर फाइब्रोसिस हो जाती है, लंग चिपकने लग जाता है, लंग की जो रास्ते हैं वो टेढ़े-मेढ़े हो जाते हैं। वहाँ जैसे ही स्पुटम कलेक्ट होता है, वहाँ कीटाणु पैदा होता है और वो खांसी पैदा कर सकता है। कभी-कभी कुछ लोगों की नसें भी फेफड़े में फट जाती हैं, वो पल्मोनरी हेमरेज कर सकती है। कैंसर अपनी जगह होने के अलावा सबसे जल्दी फैलता है तो अगर वो फेफड़े में फैलता है, और जब वो फेफड़े में फैलता है तो वो किस तरह की सिम्पटम्स कर सकता है जो कि खांसी से संबंधित भी हैं। माना कि और भी बहुत सारे सिम्पटम होते हैं, तो मान लो खांसी तो एक बात हो गई। इन मरीजों में अगर पता लगाने के लिए कि वाक़ई बीमार है, और भी कई चीज़ें हो सकती हैं। इन मरीजों को बुखार रह सकता है, बहुत तेज बुखार आना कई बार ज़रूरी नहीं होता है। मामूली सा बुखार होता है कि लंबे समय रहता है, और वो लंबे समय बुखार जब रह जाता है तो मरीज धीरे-धीरे कमज़ोर हो जाता है। उसकी भूख कम हो जाती है, उसकी पाचन शक्ति कम हो जाती है, उसकी ताकत भी इतनी कम हो जाती है कि उसका उठना-बैठना मुश्किल हो जाता है। चलने-फिरने से साँस फूलने लग जाती है। जैसे-जैसे खून की कमी होती है, खाना कम होता है, खून की कमी होती है, ज़्यादा एनर्जी यूज़ होने लग जाती है बीमारी में, तो उसको शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ होने लग जाती है। अनएक्सप्लेन्ड फैटिगेबिलिटी, पता ही नहीं लगता कि मैं इतना कमज़ोर क्यों हो रहा हूँ? खा भी रहा हूँ, ठीक भी हूँ, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा थका हुआ हूँ। इसके अलावा खाँसी के साथ खून आने लग जाता है, उनके चेस्ट में पेन होने लग जाता है। जो ज़्यादा सीरियस मरीज़ होते हैं, उनके ऑक्सीजन लेवल कम होने लग जाता है। ये सब चीज़ें नॉर्मल व्यक्ति में भी हो सकती हैं, पर कई गुना ज़्यादा उन लोगों में होती है जो इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज़ होते हैं। तो ऐसे टाइम में हमको मेडिकल हेल्प की ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। एक खाँसी के व्यक्ति 7-10 दिन चला सकता है कि भई खाँसी है, धीरे-धीरे ठीक हो जाएगी। लेकिन अगर कोई हमें मालूम है कि इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज़्ड आदमी है और उसकी परेशानी हो गई, तो उसको राय ये दी जाती है, भैया तुम जल्दी से जल्दी डॉक्टर को दिखाओ, जल्दी से जल्दी अपनी डायग्नोज़ कराओ और जल्दी से जल्दी दवाई का सेवन करो, इलाज करो। अगर इतने ज़्यादा लेट हो गए, तो सीरियस होने की संभावना ज़्यादा हो। कैसे पता लगाएँ? इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज़ की तो हिस्ट्री होती है पहले से ही, और कुछ टेस्ट किए जाते हैं, उससे भी पता लग जाता है। लेकिन जो नॉर्मल टेस्ट किए जाते हैं, जैसे हर खाँसी के मरीज़ के अंदर एक साइनस का, चेस्ट का एक्स-रे किया जाता है, एक स्पाइरोमेट्री की टेस्ट की जाती है जो सांस के लिए होती है, और कुछ ब्लड टेस्ट होते हैं जो इन्फेक्शन और एलर्जी के लिए होते हैं। इनके टिश्यूज को, खास तौर से इनके स्पूटम को, जो बलगम है, और अगर कहीं फ्लूइड इकट्ठा है तो उसको कल्चर किया जा सकता है। उस कल्चर में अपने कीटाणु मालूम कर सकते हैं। कल्चर भी वैरायटी के होते हैं, बैक्टीरियल कल्चर अलग होता है, वायरल कल्चर अलग होता है, और फंगल कल्चर अलग होता है। कई बार कल्चर के अंदर कीटाणु नहीं पता लगता है, तो उसके लिए बहुत एडवांस टेस्ट होते हैं। खास तौर से वायरस के लिए तो हम लोग इम्यूनोफ्लोरेसेंस करते हैं। उससे एक अलग से टेक्नोलॉजी होती है, एक माइक्रोस्कोप अलग तरह का होता है, जिसमें कि लाइट नज़र आती है उन वायरसेस के अंदर और वो पकड़े जाते हैं। कुछ लोगों के जेनेटिक मटेरियल टेस्ट किया जाता है। टीबी के मरीज हैं, टीबी का कीटाणु उसमें नज़र नहीं आया, और उसके बावजूद भी मरीज को अगर टीबी जैसी चीज़ है, तो वो पकड़ में आ सकती है। उसके लिए पीसीआर, पॉलीमरेज़ चेन रिएक्शन नाम का टेस्ट किया जाता है। जिन लोगों को चेस्ट एक्स-रे से इतना ज़्यादा मालूम नहीं लग पाता है, उनके लिए हाई रेज़ोल्यूशन चेस्ट टोमोग्राम, एचआरसीटी, सीटी स्कैन किया जाता है। बहुत सीटी स्कैन कॉमन लोगों को जानकारी हुई है कि कोविड के टाइम में, वो भी टेस्ट किए जाते हैं। इसके अलावा कुछ ऐसे कीटाणु होते हैं जिनके एंटीजन टेस्ट किए जाते हैं। बहुत कॉमन सा एक नाम है गैलेक्टोमन्नान, वो एस्परजिलोसिस में किए जाते हैं। इस तरह की बहुत सारी चीज़ों के टेस्ट लेबोरेटरीज़ में अवेलेबल है। हाँ, ये टेस्ट कॉमन लेबोरेटरीज़ में नहीं होते हैं, रेफरेंस लेबोरेटरीज़ में ज़्यादा होते हैं और उनकी कीमत भी कुछ ज़्यादा होती है। तो जो मेडिकल स्पेशलिस्ट है वो डिसाइड करता है किस हद तक अपने को टेस्ट करना है। जैसे ही बीमारी पता लगती है और इलाज होना शुरू हो जाता है, उसके आगे टेस्ट बहुत कम किए जाते हैं। ये ज़रूरी नहीं कि सबको सारे टेस्ट हमेशा कराने की ज़रूरत है। नाउ एंटीबायोटिक, एंटीवायरल, एंटीपैरासाइटिक, एंटीफंगल, ये दवाइयाँ वो हैं जो कीटाणु के हिसाब से डिसाइड करते हैं। कोई आदमी जिसको कि बैक्टीरिया डिटेक्ट हुआ है, तो उसको एंटीबायोटिक दी जाएगी। उसको फंगस डिटेक्ट हुआ है, उसको एंटीफंगल दिया जाएगा। कई लोगों को कंबाइंड इन्फेक्शन होता है, तो एंटीबायोटिक और एंटीफंगल दोनों साथ में भी दिए जा सकते हैं। ये तो सब हो जाते हैं। जब इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज़ आदमी है,
उसको कुछ और मदद की जरूरत पड़ती है, वो खाली एंटीबायोटिक से ठीक नहीं होता है। ऐसे लोगों को बनी बनाई एंटीबायोटिक दी जा सकती है, मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज लैब के अंदर प्रिपेयर की जाती हैं, वो दी जा सकती हैं, वो हेल्प करती हैं उसके मैकेनिज्म को ठीक करने के लिए। कुछ कन्वेलेसेंट प्लाज्मा होते हैं, जो ऑलरेडी बीमार मरीज हैं, उनमें से अगर ब्लड लेके उनका प्लाज्मा लिया जाता है तो उनमें एंटीबॉडीज पहले से मौजूद होती हैं, वो इन कीटाणु को ठीक करने के काम आती हैं। इसके अलावा एक इंटरफेरॉन गामा इंजेक्शन होता है, इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए होता है, और इंटरविनस इम्यून ग्लोबुलिन जो कि बहुत कॉमनली यूज एक दवाई है, जिसके अंदर बहुत मिक्सचर होती है एंटीबॉडीज के, जो कीटाणु से लड़ने के काम आते हैं। ये कुछ चीजें ऐसी हैं जो एडिशनल चीजें की जा सकती है। ये सब कहने के बाद मैं जरूर बताना चाहूंगा कि फिर भी हम आराम से बचाव कर सकते हैं। इवन कॉम्प्रोमाइज फंक्शन, जिसका फंक्शन है, वो व्यक्ति भी बचाव कर सकता है। कुछ नेचुरल तरीके होते हैं, कुछ वैक्सीन होते हैं, कुछ हाइजीन हो। नेचुरल तरीके ज्यादा कहने की जरूरत ही नहीं है, जितना मैक्सिमम टाइम आप मास्क पहन सकते हो, खासतौर से आप पब्लिक प्लेस में जा रहे हो, आपको मालूम है आप 10-12 लोगों से मिलने वाले हो, तो हो सकता है उनके गले के अंदर कोई ना कोई नाक में कीटाणु हो जो आपको कीटाणु दे सकता है। मास्क पहन लो भाई, जहां पर भी जाओ, कुछ भी काम करो, अपने हाथ, कहीं बाहर जाके आओ, अपने आप को छूने से पहले, कुछ भी करने से पहले साबुन से हाथ धो लो। जहाँ बैठते हो, जहाँ रहते हो, जगह साफ सुथरी होनी चाहिए, डिसइंफेक्टेंट काम में लेने चाहिए। की अवेलेबिलिटी इनवेरिएबली होती है, कुछ समय तक सैनिटाइजर्स भी काम में लिए जा सकते हैं, पर हाँ, ओवर यूज सैनिटाइजर्स का भी नुकसानदायक होता है। वो कीटाणु अगर उससे रेजिस्टेंट हो गया तो भी परेशानी हो सकती है। तो साबुन से धोना हाथ पे ज्यादा मुश्किल बात नहीं। क्लीन जगह पे रहें। बागवानी अगर करते हैं तो ध्यान रहे कि भाई आपका दस्ताना पहना होना चाहिए, क्योंकि मिट्टी के अंदर कई कीटाणु होते हैं, अगर आपने अपने छू दिए तो सारे कीटाणु अंदर जा सकते हैं। ये सब चीजें नॉर्मल तरीके के बचाव के होते हैं। इसके अलावा वैक्सीन के बारे में सबको पता है, वैक्सीन जरूर करने होते हैं। बहुत कॉमन इन्फ्लुएंजा वैक्सीन होता है जो साल में एक बार लगता है। इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज लोगों को हमेशा ये कहा जाता है कि आपको निमोनिया का वैक्सीन जरूर लगाना चाहिए। 2 तरह के वैक्सीन होते हैं, एक वैक्सीन पहले बार लगाया जाए, दूसरा वैक्सीन 1 साल में कभी भी लगाया जा सकता है, 6 महीने के बाद में। जिनको 2 वैक्सीन लग जाते हैं उनके 7 से 10 साल तक इम्यूनिटी रहती है। तो मैं एडवाइस करूंगा कि जितने लोग, खासतौर से बुजुर्ग लोग हैं और इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज लोग हैं, उनको निमोनिया का वैक्सीन जरूर लगाना चाहिए। इस तरह के वैक्सीन समय समय पर आते रहते हैं। आपने कोविड वैक्सीन के बारे में देखा ही होगा, कोविड वैक्सीन लगाने से बेशुमार लोगों को इतनी सारी मदद मिली है। इस तरह के वैक्सीन जरूर लगाने चाहिए। अब इम्यूनो सिस्टम बढ़ाने के लिए, जिनके WBC काउंट कम है, वो इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज है, उनके लिए कोई दवाई आती है, GCSF नाम की दवाई आती है, फिलग्रास्टिन, वो देने से इनको थोड़ी सी WBC की एक्टिविटी बढ़ जाती है। IV इम्यूनोग्लोबुलिन्स होते हैं, कोई कॉलोनी स्टिमुलेटिंग फैक्टर्स होते हैं, और PCP जिसके बारे में मैंने आपको बताया, बहुत सिंपल सी दवाई आती है, एक ट्राइमेथोपेमा सल्फामेथोक्साजोल, वो लंबे समय तक दी जाती है। वो PCP जैसे वायरस से अपने को बचा सके, निमोनिया से बचा सकती है। तो हाइजीन प्रैक्टिसेस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इनका बहुत ज्यादा ध्यान रखने की जरूरत है। भीड़ में जाना कम करें, हो सके बीमार व्यक्तियों के पास न जाएं। खासतौर से आप हॉस्पिटल में मिलने के लिए जा रहे हैं, वहाँ क्रॉस इन्फेक्शन हो सकता है। विजिटर्स अगर आपके पास ऐसे आ रहे हो तो उनको कहें भाई आप दूर रहें, जो बीमार है उनसे दूर रहना चाहिए। पब्लिक प्लेसेस से आपको अवॉइड करना चाहिए। जगह जगह अपनी जो एरियाज होते हैं उनको डिसइंफेक्ट करना चाहिए। अपने चादर तौलिए वगैरह बिल्कुल क्लीन रखने चाहिए, और जहां तक हो सके अपने को हाइजीन मेंटेन करनी चाहिए। बस इतना ही तक कहने के बाद, बहुत जल्दी जल्दी मैं बहुत थोड़ी बात बता पाया हूँ आपको, लेकिन मैं ये बताना चाहता हूँ, कॉफ एक कॉमन चीज है, लेकिन इम्यूनो सप्रेस, इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज व्यक्ति के लिए बड़ी चीज हो जाती है, और इसके लिए केवल साधारण दवाइयों से कई बार काम नहीं चलता है। मेडिकल स्पेशलिस्ट की जरूरत पड़ती है, कुछ एडवांस इन्वेस्टिगेशन की जरूरत पड़ती है, और कुछ सपोर्ट की जरूरत पड़ती है। वो सब अवेलेबल है, उनको यूज करना चाहिए, उनके बारे में जानकारी होनी चाहिए। और अपने परिवार में, अपने जानकारों में अगर ऐसे कोई लोग हैं जिनको की इम्यूनिटी कम है, तो उनकी जरूर मदद करनी चाहिए। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।